गला खराब होने के लिए ये नहीं है कि ऑगमेंटिन ले ली, ये नहीं है कि अमोक्सिल ले ली, एरिथ्रोसिन ले रहे हैं, लीवफ्लॉक्स तो ऐसे ले रहे हैं कि जैसे कि आप ये समझ लो कि ये टॉफ़ियाँ हैं। तो भाई ये बिल्कुल भी टॉफ़ियाँ नहीं है। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि आपके और आपके डॉक्टर को एटलीस्ट आपको ये पता होना चाहिए कि कब एंटीबायोटिक्स देने हैं और कब एंटीबायोटिक्स नहीं देने। तो बड़ी सादी-सी बात है कि अगर गला खराब है और साथ में खाँसी हो रही है और आपका शुरू में जिस्म बहुत टूट रहा है, लेकिन दूसरे-तीसरे दिन जिस्म टूटना बंद हो गया है, आपको एंटीबायोटिक्स का तो ज़रूरत नहीं है। गला खराब और खाँसी, ये 2 चीज़ें तो तकरीबन आप समझ लें कि स्टैम्प कर देती हैं वायरस की इन्फेक्शन।